Come on, namaste everybody. We are going to study today a very interesting story written by Shahryar, who is a Pakistani writer, and he was born in Bhopal when there wasn't any division, partition nahi hua tha, when Pakistan and India were united. He is from actually Pakistan and studied, he is associated with Lahore University of Management Science. And this helpful young man is the story, which may be like fairy tale and there are fish which can bring the eyesight, but actually it gives a great human value. It teaches us how to behave in certain situation and how to win the heart. Now let's move to the, if you find an old man trying to cross a road, pre-reading task is, if you find, what you will do? Come forward and help him. Ask someone else to help him. Not bothered about it. Most of the people are not bothered, but I am sure since you have good human value, so you will come forward to help him. When you help a needy person, needy means jisko zarurat hai, do you boast of it to your friends? हेल्प करने के बाद सारी दुनिया को बताते हो कि भाई मैंने ये आई हैव डन सच अ ग्रेट डीड. एक्सपेक्ट हिम टू पे यू बैक फॉर योर हेल्प. यू थिंक दैट इफ यू हैव सम डन समथिंग गुड फॉर समवन, इट मस्ट बी गिवन बैक टू यू. कीप इट टू योर सेल्फ. और यू डू समथिंग गुड एंड यू डू नॉट टेल एनीबडी, जस्ट इट इज योर काइंड डीड दैट मे स्पीक लेटर. यू नो कर्म always comes back to you. Now read the story of a boy who helped the needy and finally got rewarded for his goodness. Really, when you do something good, it may not be rewarding at that moment, but definitely it will bring some good result in future. Once upon a time, there lived a peasant who had, peasant means farmer, who had 7 sons and plenty of lands. Plenty means enough, kafi sara. One morning when the peasant woke up, he found himself blind. That's surprising. Savere utha, he was blind, he could not see. A number of doctors were consulted. Consulted means met to seek some advice, ki pata chale ki kya kis wajah se hua, and much money was spent. But in vain. In vain means matlab koi fayda nahi hua, there wasn't any gain. Sara fizul ho gaya. One day a strange fakir, jisko koi nahi janta tha, strange fakir visited the blind peasant and said that he could see again if the ash means rakh, kya kehte hai, remains of fire, jo aag jalne ke baad jo bacha reh jata hai solid, usko kehte hai ash, of the eyes of a particular fish could be arranged and rubbed in his eyes. So it was decided that one of his son would go to fetch, वो लाने के लिए जाएगा, टू ब्रिंग, टू रिट्रीव, टू ऑब्टेन इट. ऑब्टेन व्हाट? द फिश. कौन सा फिश? जिससे कि उनके आई साइट को वापस आ सकता. सिक्स ऑफ हिज एल्डर सन्स गॉट स्केयर्ड. स्केयर्ड मीन्स डर गए. देयरफॉर दे वर रिलक्टेंट. ऑल द सिक्स सन्स वर, सिक्स ऑफ हिज एल्डर सन्स गॉट स्केयर्ड. देयर वर 7 ब्रदर्स एंड ही वॉज द वन हु वेंट, क्योंकि बाकी सारे जो 6 लोग थे कि ऐसे जगह पर जाने के नाम पर ही डर गए. एंड दे वर रिलक्टेंट टू गो फॉर द पर्पज. अब फकीर ने तो बोल दिया भाई ये करना है, बट ऑल द 6 ब्रदर्स वर स्केयर्ड एंड दे वर नॉट विलिंग. रिलक्टेंट मीन्स विलिंग टू गो, मतलब इच्छा नहीं थी टू गो फॉर द पर्पज. पर्पज मतलब कौन सा पर्पज? टू ब्रिंग द फिश. दे एडवाइज देयर फादर टू सेंड द यंगेस्ट सन फॉर इट. The old man sent for him and asked him to fetch the required fish. अब सारे भाइयों ने कहा, पापा को उन्होंने मना लिया कि भाई सबसे छोटे वाले को भेजा जाए to find out the required fish. The young man was set out for the remote ocean. Remote means far away, बहुत दूर. The letters which are in bold, its meaning are given at the bottom of the page. Please see the meaning of this word. On his way, he met with numerous, मतलब काफ़ी सारे, बहुत सारे, number of, numerous means number of calamities, मतलब calamities means परेशानियाँ, hurdles.
or a disaster, misfortune which is given there, but his determination. Determination means strong desire, focus and power bore fruit. मतलब उस फ्रूट में वो कन्वर्ट हुआ, मतलब उसमें जो डिटर्मिनेशन और पावर था, इट ब्रॉट हिम सम फ्रूट. ही रीच द डेस्टिनेशन, मतलब उसको जो जिस चीज़ के लिए निकला था वो उसको मिलने वाला था, फल की प्राप्ति होने वाली थी. ही रीच द डेस्टिनेशन व्हेन द यंग मैन टुक द फिश आउट ऑफ वाटर, इट क्राइड. अब फिश को जब उसने पकड़ लिया तो फिश रोने लगी. ही क्राइड, ओ वाइज मैन, प्लीज ड्रॉप मी बैक इन टू द ओशन. Tell me what you want. I promise you that I will be at your mercy if I do not fulfill my promise. Fish ने कहा, भाई मुझे, ओ वाइज मैन, बुद्धिमान इंसान, मुझे वापस पानी में डाल दो और जो भी, वॉट एवर यू विल आस्क मी टू डू आई विल डू, एंड अगर मैं नहीं कर पाऊँ तो आई विल बी एट योर मर्सी, कि तुम्हारे दया पर होंगी, तुम्हें जो मन करेगा वो करने कर सकते हो. The young man threw the fish back into the ocean and said, I want your eyes. He narrated the whole story to the fish and the purpose for which he needed his eyes. He told his whole story, क्योंकि उसके पापा ब्लाइंड हो गए थे और उस ब्लाइंडनेस को क्योर करने के लिए he wanted the eyes of the fish. I am at your mercy, my lord. If you are determined to take out my eyes, I am ready. But if I restore means वापस लाना, to regain your father's eyesight without losing my eyes, will you spare my life? Spare means, क्या मेरी life को छोड़ दोगे? It asked. How's that possible? The young man asked. Young man was a kind man, तो वो तो चाहता था कि भाई उसको तो काम से मतलब है ना, कि उसका आँख सही, उसके पापा का आँख सही हो जाए. तो उसने कहा कि अगर ऐसा हो सकता है तो बहुत अच्छी बात है, तो कैसे होगा लेकिन, how is possible? The young man asked. Take some sand in your hand and touch my closed eyelid with it. Take the same sand with you and touch the closed eyelid of your father with it. अब फिश ने रास्ता बता दिया कि भाई सैंड लो, मेरे आँख पर रगड़ दो, मेरे eyelid पर रगड़ दो. Eyelid means when you close your eyes, the upper part of upper covering of your eyes is eyelid. मतलब होता है ढक्कन, आँख को जो ढकने वाला. With it, take the same sand with you and touch the closed eyelids of your father with it. He will get his eyesight back. I pray for your father's health. Remember me in your hard times. I may prove helpful to you. It said reassuringly. मतलब fish may be a small one. It might be looking at that it cannot do anything, but she said कि भाई तुमने मेरे जान बचाई है और तुम ऐसा करो कि तुम्हारा काम तो बन ही जाएगा, तुम्हारे पापा का eyesight वापस आ जाएगा. और क्योंकि he has spared his life, तो fish ने कहा कि अगर तुम्हारा कोई hard times आएगा, difficult time आएगा, तो you just remember me. I may prove helpful. मैं तुम्हारी मदद करूँगी, मैं मदद करने के लिए साबित हो सकती हूँ. मैं ठीक है, वेल आई विल लीव यू, बट इन केस माई फादर डज नॉट गेट हिज साइड बैक, योर लाइफ विल बी नॉट स्पेयर्ड. इट इज़ नॉट जस्ट एन आइडियल थ्रेट. मतलब आइडियल थ्रेट मीन्स ऐसा नहीं है कि बस कुछ भी आइडियल, मतलब जो हॉलो होता है, जिसका कोई मतलब नहीं होता, बस बोल दिया, ऐसा नहीं था. कि उस यंग मैन ने भी कहा कि भाई ठीक है, मैं तुम्हें छोड़ रहा हूँ, लेकिन अगर आई साइट वापस नहीं आया, मतलब आँख की रोशनी वापस नहीं आई, तो योर लाइफ विल बी नॉट स्पेयर्ड. आई सजेस्ट दैट वन मस्ट ऑनर वंस वर्ड. सेइंग सो ही टुक द सैंड विद हिम. उसका कहना था कि एक इंसान को अपने शब्दों को का सम्मान करना चाहिए, ऑनर करना चाहिए. मतलब इफ़ द फिश इज सेइंग कि ऐसा करने से उसका आई साइट वापस हो सकता है, तो वापस होना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि बस आपने अपने जान बचाने के लिए कह दिया, लेकिन एक्चुअली वैसा होगा नहीं. तो ही सेड कि ये आइडियल थ्रेट नहीं है, एम्प्टी थ्रेट नहीं है, कि बस थ्रेट नहीं है कि बस बच जाओगे. As soon as father's eyelid were touched, as advised, his eyesight was restored. Wow. लेकिन और जैसे ही उस सैंड को फादर्स के आई लिड पर लगाया गया, जैसा सजेस्ट किया गया था, एडवाइस किया गया था. हु एडवाइज? द फिश एडवाइज.
तो क्या हो गया, अदर सिक्स फिश के अलावा उस फकीर ने भी कहा था और उनका आँख का रोशनी वापस आ गया। अदर सिक्स ब्रदर्स गॉट अमेजिंग न्यूज़ एंड रश टू देयर फादर, मतलब बहुत शानदार समाचार उन लोग को मिला तो वो बहुत दौड़ते हुए आए, एस्टोनिशिंग, बहुत ही सरप्राइजिंग न्यूज़ इट वॉज़ अ, ब्रदर्स तो सोच रहे थे कि भाई वो तो ला नहीं पाएगा और ऐसा कुछ होने वाला नहीं है, लेकिन ऐसा तो हो गया। तो वो लोग दौड़ करके आए कि अरे ये तो बड़ा ही सरप्राइजिंग, हैरानी करने वाला चीज़ हो गया। दे ग्रू जेलस ऑफ देयर यंगर ब्रदर, अब क्या यंगर ब्रदर ने तो बाजी मार ली, उसने अपना काम कर दिखाया। एंड नाउ द रेस्ट ऑफ द ब्रदर्स वर जेलस ऑफ देयर यंगेस्ट ब्रदर, दे फियर दैट ही वुड बी द हायर, हायर मीन्स ही ओन्स द हू समवन हु ओन्स और इनहेरिट्स द प्रॉपर्टी अक्वायर्ड बाई हिज फादर और एनसेस्टर, ठीक है, मतलब उसको अब उत्तराधिकारी बनाया दिया जाएगा टू द फादर्स प्रॉपर्टी। द एल्डेस्ट ब्रदर केम फॉरवर्ड एंड सेड थैंक गॉड ओ लॉर्ड यू हैव रिस्टोर्ड आवर फादर्स साइट, बट डियर फादर मैं आस्क आवर यंगेस्ट ब्रदर वेयर आर द आईज ऑफ द फिश यू नीडेड, ही हैज़ टच्ड योर आईलिड्स जस्ट विद सैंड, इट इज़ अ मेयर चांस, मतलब मेयर मीन्स जस्ट अ चांस, छोटा सा बस चांस हो सकता है, दैट योर आई साइट हैज़ बीन रीस्टोर्ड, इट वॉज पॉसिबल दैट द टच ऑफ द सैंड वुड हैव कॉज्ड यू इंजरी, इंजरी मीन्स कुछ जख्म ला सकता था। तो अब बड़े भाइयों ने अब कॉन्स्पायर करना शुरू किया कि मैं क्या, मैं अपने पापा से, मैं क्या अपने यंगर ब्रदर से पूछूं कि भाई ये इसको तो आए फिश का आइज लाने के लिए बोला गया था, इसने तो सिर्फ सैंड लाया है, ये तो बस सैंड लेके आया और ये तो बस चांस की बात है कि ऐसा थोड़े ना होता है कि सैंड से टच कर दें और आई साइट वापस आ जाए, तो ये और सैंड लगाने से हो सकता था आपकी आँख को और नुकसान मिल पड़ जाए। अदर ब्रदर्स स्टूड बाई हिम, मतलब बड़े भाई ने जो कहा बाकी सारे लोगों ने सपोर्ट कर दिया, दे स्टूड बाई हिम, दे कंपेल्ड देयर फादर दैट ही शुड बी आस्क्ड टू ब्रिंग द आईज ऑफ द फिश। नाउ दीज कनिंग ब्रदर्स वर सो सेल्फिश, दे वर नॉट हैप्पी दैट देयर फादर्स आई साइट वॉज रीस्टोर्ड, दे वर नाउ आस्किंग कि भाई जो काम के लिए बोला, मुद्दा ये था, द क्वेश्चन वॉज, द प्रॉब्लम वॉज दैट His father lost his eyesight and eyesight should have regained. Even though the eyesight was regained by rubbing the sand, the brothers were not happy with that. And now they are more scared, they were more scared that the property will go, will be given to this youngest brother. So they conspired. Ki bhai, sand would have harmed your eyes. Toh isko wahi kaam bola jaye, jo kaam ye karne ke liye gaya tha. And इसके कारण क्या हुआ कि सारे ब्रदर्स ने एक साथ मिलकर के कहा तो पापा भी उनका बात मान गए, मतलब परहैप्स फादर वाज नॉट दैट स्ट्रॉन्ग विल्ड कि वो अपने जो जिस चाइल्ड ने सही काम किया था उसके सपोर्ट में खड़े हो पाते। और ये जो सारे ब्रदर्स मिलकर के क्या किए, दे कंपेल्ड देयर फादर, उन्होंने अपने पापा को मजबूर कर दिया, फोर्स किया दैट ही शुड बी आस्क्ड टू ब्रिंग द आईज ऑफ द फिश। Their plan went well. Success मिल गया उनको plan में. The good son was disgraced. Disgraced means उसको dishonor कर दिया गया. To leave the house for his dishonesty. मतलब यहाँ पर सारे brothers ने कहा कि ये dishonest है क्योंकि इसको fish का eyes लाने के लिए बोला गया था और ये sand ले करके आया है. He left the house and roamed aimlessly as he had nowhere to go. मतलब aimlessly मतलब जिसका कोई aim नहीं है, अब वो कहाँ जाए, इधर उधर घूमने लगा. One day as he was passing through a forest, he noticed a black buck. Buck is a deer. Deer ka jante ho na, deer is, a buck is the male gender and female gender is doe. Doe, D-O-E, doe. A black buck came running to him. The small animal stood by him and spoke in a trembling voice, kaampte hue awaaz mein, shaking voice. See, this is doe, buck. In the picture, it is brown, but it has to be black. Dear sir, the hunters are after me. Please save me. I help you whenever you call me. अब इस बक ने कहा कि hunters मेरे पीछे हैं, please मेरे मुझे बचा लीजिए और जब भी आपको मदद की ज़रूरत पड़ेगी, I will be there to help you. The young man trusted the buck. Go into the ditch. Ditch means गड्ढे में जाओ. And I will cover you with grass and leaves.
when they go away, I will call you back. The buck acted upon his advice. जैसा इसने कहा young man ने, वो किया कि वो गड्ढे में जाके छुप गया और गड्ढे को किससे कवर कर दिया गया, ग्रास एंड लीव से. एंड when the hunters came, they asked him, have you seen the any buck this way? What is a buck? The fool does not. अब इसने hunters को बेवकूफ बना दिया. कैसा, क्या कहा कि what is a buck? He said, the fool does not know what a black is. Hurry up. Lest means अगर जल्दी करो, नहीं तो. Lest means नहीं तो. We should miss the opportunity, they said. Come out now, they have gone away. अब क्या हुआ, जब वो चले गए तो the young man said, come out now. The buck thanked him and promised to help him when he was in distress. Distress means मुसीबत में हो, परेशानी में हो. The boy continued his journey. Now, after some time, he heard a cry. Again, उसको एक रोने की आवाज़ आई. He stopped and looked into the direction from where the cry had come. He discovered, मतलब find out किया उसने, that a jackal was being chased by. Chased means पीछा करना. उसको पीछा कर रहे थे. By hunters, the jackal approached him for help. Approach means उसके पास आया कि मेरी मदद कर दो. The young man helped it too. The jackal too promised to help him in his hour of need. And now see here, whoever is coming in his way and asking for help, this boy is helping each and everyone. That's why the title of the story is The Helpful Young Man. Now the young man kept on wandering for many days. He was tired and hungry and wanted to take some rest. He spotted, मतलब उसने ध्यान दिया, a strange palace. Palace means महल, castle. He decided to go inside the palace and meet its owner. अब उसको भूख भी लगी थी, उसे आराम की भी ज़रूरत थी और उसको महल नज़र आ गया, तो वो उस जगह पर गया. The palace belonged to a princess who was very beautiful. अब यहाँ पर उसे एक प्रिंसेस मिली जो कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, वेरी ब्यूटीफुल. शी वॉज फेमस फॉर अ मैजिक मिरर. अब ये स्टोरी जो है ना, लग रहा है फेरी टेल टाइप से. So actually it is sort of fairy tale only. So beautiful princess is there and who has a magical mirror. और उस mirror में सारे चीज़ नज़र आ जाते हैं. That she was amazed of कि उसको बड़ा favorite लग रहा था. She was famous for a magic mirror. She could see everything in it. She had proclaimed means announce किया हुआ था. क्या announce किया हुआ था, declare किया हुआ था, that she would marry the man who could evade. Evade means जो कि उससे बच सकता है. टू अवॉइड हिज रिफ्लेक्शन इन द मैजिक मिरर. अब मैजिक मिरर था कि कोई बंदा कहीं पर भी रहे, उसमें अगर बोल दिया जाता था तो वो बंदा वहाँ पर दिखने लगता था. तो ही शी हैज़ डिक्लेयर्ड कि इन हर किंगडम कि जो भी अगर मेरे मैजिकल मिरर से बच जाएगा, उस मैजिकल मिरर में नज़र नहीं आएगा, तो मैं उससे मैरिज कर लूँगी, शादी कर लूँगी. बट लेकिन एक बहुत ही डेंजरस कंडीशन था. क्या कंडीशन, कि अगर समवन इज़ डिज़ायरस ऑफ मैरिंग द ब्यूटीफुल प्रिंसेस, इफ ही कुड नॉट इवेड हिज रिफ्लेक्शन इन द मैजिक मिरर, ही विल बी बी हेडेड मीन्स उसके सर को काट दिया जाएगा, कलम कर दिया जाएगा. इफ़ ट्रेस्ड इन द मिरर, अगर मिरर में वो नज़र आ जाएगा. द यंग मैन सेव saw human skills of many young men who had failed in this adventurous task. अब young man ने बहुत सारे human skull को भी देखा, मतलब जब सर काट दिया गया तो उसके जो सर, जो जब body जब गल जाता है, melt करके उसके जब सड़ के ख़त्म हो जाता है, तो skulls बचे रह जाता है. तो I am wondering कि even though the princess was very beautiful, but she must be a very strong hearted, मतलब cruel hearted. चलो, but she was a princess after all and she had the condition. और जो condition के हिसाब से उसने बहुत सारे लोगों को मार भी दिया है. Now, but he was not afraid and but उतना सारा skulls देख करके भी उसको डर नहीं लगा. He went to the princess fearlessly and accepted the challenge. बिना डरे accept कर लिया उसने चैलेंज को. नाउ दैट यू हैव कम, द प्रिंसेस स्माइल्ड, डू यू नो द कंडीशन? ऑफ कोर्स, वाज हिज रिप्लाई. ऑल राइट, हाइड योरसेल्फ टुनाइट
हर वॉस वॉज एज शार्प एज अ डबल एज्ड डैगर. डबल एज्ड डैगर, डैगर क्या होता है, एक काटने जिसमें दोनों तरफ से धार, नाइफ का क्या होता है, एक साइड से ब्लंट होता है, एक साइड से शार्प होता है, लेकिन डैगर जो हुआ काटने ही वाला एक ये होता है, टूल होता है जिसके दोनों तरफ से डबल एज्ड डैगर, दोनों तरफ से शार्प होता है. एट नाइट उसकी आवाज़ इतना शार्प था कि लोगों को डर लग जाए. एट नाइट द यंग मून वेंट टू द सी शोर, नदी के समुद्र के किनारे गया. एंड कॉल फोर्थ, आवाज़ दिया किसको, फिश फॉर द हेल्प. श्योर श्योर सेट द फिश, आई विल हाइड यू इन माई स्टमक एंड गो डीप इन टू द सी. अब इतना डीप चले जाएगी उसको अपने स्टमक में अंदर करके. दैट्स फनी राइट, कि द फिश इज अबाउट टू कैरी द यंग मैन इन टू हर स्टमक. द प्रिंसेस टुक अप द मिरर, शी रोटेटेड इट इन एवरी डायरेक्शन. एट लास्ट सी सक्सीडेड, मतलब उसको सक्सेस मिल गया इन ट्रेसिंग हिम. इन द मॉर्निंग वेन द यंग मैन केम, शी टोल्ड हिम हिज हाइडिंग प्लेस. हाइडिंग मीन्स जहाँ पर वो छुपा था. अगले दिन जब वो आया तो उसको बता दी कि भाई तुम कहाँ छुपे हुए थे. शुड यू बी बिहेडेड नाउ, द प्रिंसेस पॉज्ड फॉर अ मोमेंट एंड सेड. अब तो तुम्हारा सर कलम कर दूँ. पॉज मतलब रुकी. फॉर अ मोमेंट एंड सेड, वेल यू अपियर टू बी एन इंटरेस्टिंग पर्सन, आई गिव यू अनदर चांस. उसको लगा अभी तक तो वो बहुत आसानी से लोगों को पहचान गई थी, उसके हाइडिंग प्लेस को पहचान गई थी, लेकिन इस बार इसमें थोड़ा सा उसे इंटरेस्टिंग लगा इस हेल्पफुल यंग मैन में. तो उसने उसे नेक्स्ट चांस, शी गेव हर अनदर चांस. दिस टाइम द यंग मैन वेंट टू द वुड्स एंड कॉल फॉर द बक. हिज हेलो मास्टर, व्हाट कैन आई डू फॉर यू, आस्क द बक. ओह हियरिंग द होल स्टोरी इट सेड, मास्टर सिट ऑन माई हॉर्न्स, मेरे सिंह पर बैठ जाओ. हॉर्न मीन्स सिंह. आई विल टेक यू टू द रिमोट हिल्स, मतलब बहुत दूर. रिमोट मीन्स बहुत दूर में, हिल्स में ले जाऊंगी. नेक्स्ट मॉर्निंग द प्रिंसेस टोल्ड हिम दैट ही वाज हाइडिंग इन द हिल्स. मतलब इस बार भी वो मैजिकल मिरर से बच नहीं पाया. नाउ सी हियर, दिस इज ब्यूटीफुल प्रिंसेस, शी इज ब्यूटीफुल प्रिंसेस एंड दिस इज यंग मैन. एंड सी द स्कल्स ओवर हियर, दिस इज स्कल, दीज आर स्कल्स वे टू विच वर द पीपल हु वर बिहेडेड बाय दिस प्रिंसेस. अभी तक इतने सारे लोग फेल हो चुके थे और अपनी जान गंवा चुके थे. वन चांस मोर बट इट विल बी द लास्ट वन, शी वॉन्ट. कह दिया कि भाई ये लास्ट चांस है, अब नहीं मिलने वाला है. ही रिटर्न टू द फॉरेस्ट एंड कॉल फॉर द जैकल एंड नरेटेड हिज सैड स्टोरी. अब उसको भी लग गया कि अब वो बचने वाला नहीं है. ओ मास्टर डोंट वरी, आई विल डू माई बेस्ट, अश्योर्ड द जैकल. द जैकल कॉल्ड फॉर हिज फेलो जैकल्स and within no time there were hundreds of jackals all around. मतलब उसने जैकल के पास भी कुछ रास्ता था, उसने अपने सारे साथियों को बुलाया और जैसा ही आवाज़ दिया वहाँ पर hundreds of jackals were there. The jackals held a conference. Conference means एक meeting किया उन्होंने कि अब क्या तरीका अपनाया जाए, which way one should go in order to evade the reflection in the magical mirror. They proposed, मतलब उन्होंने एक प्रस्ताव रखा, that the young man should hide himself under the princess bed. How could he reach there without the knowledge of the princess? अब इन लोग का क्या सजेशन हुआ कि ऐसा किया जाए कि प्रिंसेस के बेड के नीचे, बेड के नीचे वो छुप जाए, ताकि क्योंकि जब वो अपना जो मैजिकल मिरर वो चारों तरफ तो घुमाएगी, वो तो उसको तो पता नहीं रहेगा कि यंग मैन यहाँ पर है. वो चारों तरफ घुमाएगी लेकिन वो नीचे नहीं घुमाने वाली है, जिसके कारण वो बच सकता है. लेकिन अब ये क्वेश्चन था, देर वॉज वन प्रॉब्लम, कि विदाउट नोइंग हर हाउ कुड ही रीच देयर विदाउट नॉलेज ऑफ द प्रिंसेस. प्रिंसेस के बेड के नीचे वो बिना प्रिंसेस को बताए कैसे जा सकता है. सो इट वॉज प्लान्ड दैट अ टनल, मतलब एक सुरंग बनाया जाएगा, एक कैनाल बनाया जाएगा. शुड बी डग, मतलब डिग का पास्ट टेंस, डग मतलब खोदा जाएगा. इट्स अदर एंड शुड बी राइट अंडर द बेड ऑफ प्रिंसेस. द प्लान एग्जीक्यूटेड इमीडिएटली, मतलब जो प्लान बना उसको एग्जीक्यूट किया जाए, मतलब उसको काम पर लग गए सारे लोग इमीडिएटली, मतलब एज सून एज पॉसिबल, तुरंत ही. एंड द यंग मैन वॉज राइट अंडर द बेड. कैसे गया बेड के अंदर, वो टनल जो बनाया गया
जो उन्होंने सुरंग बनाया खोद के, उसके थ्रू वो प्रिंसेस के बेड के अंदर चला गया, बेड के नीचे। द प्रिंसेस वो कप टुक द मैजिक मिरर इन हर हैंड एंड रोटेटेड इट, बट टू हर एस्टोनिशमेंट, मतलब सरप्राइज, मतलब उसके बड़ा सरप्राइजिंग लगा, ऐसा तो कभी हुआ नहीं था। टू हर एस्टोनिशमेंट शी कुड नॉट ट्रेस यंग मैन, शी रिपीटेड द प्रोसेस अ नंबर ऑफ टाइम्स बट इन वेन, कई बार उसने कहा लेकिन उसे नज़र नहीं आया, मतलब हर बार वो फेल हो गई, इन वेन, मतलब कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। एट लास्ट शी गॉट सिक ऑफ हिज जॉब, अब वो अपना मैजिकल मिरर घुमाते घुमाते अपने ही काम से वो ऊब गई, बीमार हो गई। शी स्मैश्ड द मिरर अगेंस्ट द लैम्प पोस्ट, उसने उस मिरर, क्योंकि उसका मिरर काम नहीं किया, गुस्से में आके उसने मिरर को स्मैश कर दिया, मतलब जोर से पटक दिया, तोड़ दिया लैम्प पोस्ट पर। कम आउट, मतलब लैम्प पोस्ट मतलब जहाँ पर लैम्प रखा हुआ था। कम आउट यंग मैन, आई हैव लॉस्ट द गेम, शी क्राइड, अब उसे भी उसने हार मान ली। आई हैव लॉस्ट द गेम, शी क्राइड। द नेक्स्ट मोमेंट द यंग मैन केम, अब उसे तो पता ही था कि वो तो सारा चीज़ देख ही रहा था, तो वो जब उसने कहा कि भाई आप यंग मैन सामने आ जाओ, तो उसके बेड के नीचे से वो निकल आया। द प्रिंसेस वॉज सरप्राइज्ड एट हिज इंटेलिजेंस, और उस जो प्रिंसेस थी वो बड़ी सरप्राइज हो गई कि बड़ा इंटेलिजेंट बंदा है भाई। शी एक्सेप्टेड हर डिफीट, डिफीट मीन्स हार मान ली, और उस एज कंडीशन क्या था कि जो उस मैजिकल मिरर से बच जाएगा उससे वो शादी करेगी। तो शी ऑल्सो केप्ट हर प्रॉमिस एंड अग्रीड टू मैरी हिम। देयर आफ्टर द यंग मैन लिव्ड विद हिज वाइफ हैप्पीली, और हेल्पफुल होने के कारण उसको एक महल अपने आप मिल गया, एक ब्यूटीफुल प्रिंसेस के साथ रहने को मिल गया। एंड दिस द स्टोरी हैज़ अ हैप्पी एंडिंग। सो वन द थिंग यू लर्न फ्रॉम दिस इज दैट वन शुड बी हेल्पफुल एंड शुड नॉट बी कनिंग, ओके, एंड वन शुड बी इंटेलिजेंट, एंड ऑल द ट्रेट्स द यंग मैन हैड वॉज अ पॉजिटिव ट्रेट, सो वन मस्ट ट्राई टू हैव दोज ट्रेट्स। सो थैंक यू, दैट्स ऑल, आई होप यू हैव Enjoyed the story. Bye. Bye-bye.